إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. محرم الحرام کی آج 6 تاریخ ہے. یہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے. مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ وہ گزرے ہوئے سال میں جو کچھ ہوا ہے اور جس انداز پر زندگی گزری ہے اس کا جائزہ لیں اور یہ دیکھیں کہ اچھائیاں کتنی ہیں، خرابیاں کتنی ہیں، اور اس نئے سال میں، آنے والے سال میں ان کوتاہیوں کو نہ دہرانے کا عہد کریں اور اچھے سے اچھے انداز میں زندگی گزارنے کی پلاننگ کریں. سب سے اچھی زندگی تو ایک مسلمان کی وہ زندگی ہے جو شریعت اسلامیہ کی روشنی میں گزرتی ہے، اور سب سے خراب زندگی وہ ہے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی میں گزرتی ہے. اس لیے ہم بہتر زندگی گزارنے کی طرف کوشش کریں، جد و جہد کریں اور اسی انداز میں پلاننگ کریں. سن ہجری، اس کی شروعات باقاعدہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت سے ہوئی. ان کے زمانے خلافت سے پہلے مسلمانوں کے یہاں کسی بھی سن کے لکھنے پڑھنے کا رواج نہیں تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں جب مملکت کی حدود بڑھتی چلی گئیں، اسلام کا دائرہ پھیلتا گیا اور بہت سارے علاقے اسلامی حکومت کے اندر شامل ہو گئے، تو اب ضرورت پڑی کہ علاقے کے گورنروں کو اور حکام کو مرکز سے، دارالخلافہ سے ہدایات جائیں، تو اس پر تاریخ ہونی چاہیے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام سے مشورے کے بعد باقاعدہ سن ہجری کی شروعات کی، اور اسلامی سن کی ابتدا ہجرت کے واقعے کو بنایا. ہجرت کا واقعہ تاریخ اسلام میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں بہت اہمیت کا حامل ہے. مکہ چھوڑ کر مدینہ کی طرف جانا اور وہاں سکونت اختیار کرنا اور پھر وہیں ہمیشہ کے لیے رہ جانا، یہ ایک بڑا عظیم واقعہ ہے جو ہماری تاریخ میں اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں ملتا ہے. ہجرت کا ویسے تو آپ
देखेंगे कि एक सफ़र है आदमी का, एक शहर से दूसरे शहर में मुंतकिल हो गया, लेकिन अगर आप उसके नताइज पर गौर करेंगे तो मालूम ये होगा कि इस्लाम की मुकम्मल तौर पर कामयाबी और कामरानी का वो पहला कदम था कि जो हिजरत की सूरत में पेश आया। हिजरत के नतीजे में इस्लाम को सरबुलंदी मिली, इस्लाम और मुसलमानों को एक ठिकाना मिला जहां वो इत्मीनान और सुकून से बैठकर दावत व तालीम का काम कर सकें, और ये हुआ। उसी के नतीजे में इस्लाम फैला और अरब की सरहदों से निकलकर बाहर तक चला गया, दुनिया के बेशतर इलाकों में इस्लाम पहुंचा। मदीने मुनव्वरा की उसी छोटी सी मस्जिद में बैठकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत का काम किया। मैं इसको सेट क्यों नहीं करते हो भाई, क्या हो रहा है ये, क्या है, एक दफ़ा सेट कर दीजिए, हो जाइए, ये हटा दीजिए इसको बिल्कुल। तो अर्ज ये कर रहा था मैं कि हिजरत ने इस्लाम को और मुसलमानों को बड़ा फ़ायदा पहुंचाया। यहाँ एक और चीज़ भी काबिले गौर है कि हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु और सहाबा किराम ने हिजरत के वाक़े को बुनियाद बनाकर इस्लामी साल की शुरुआत की। किसी शख्सियत की पैदाइश के दिन को या किसी की वफात के दिन को अपने इस्लामी सन की बुनियाद नहीं बनाया। इससे मालूम यह हुआ कि बर्थडे और यौम वफात ये कोई चीज़ नहीं है इस्लाम में, इनकी कोई अहमियत नहीं है कि उन पर कोई जश्न किया जाए या किसी काम की बुनियाद उनको बनाया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश, पैदाइश की तारीख या पैदाइश का दिन, उसे बुनियाद नहीं बनाया। आपकी वफात के दिन को बुनियाद नहीं बनाया, बुनियाद बनाया हिजरत के वाक़े को, जिसके अंदर कामयाबी ही कामयाबी थी। हिजरत किसे कहते हैं, हिजरत का क्या माना और मफहूम है? उलमा ने हिजरत के मुख्तलिफ मानी बयान किए हैं। अहले लुगत ने हिजरत का माना बयान किया है छोड़ना, किसी इलाके को छोड़ देना, तर्क कर देना। और अहले अरब ने इसकी जो तारीफ बयान की है वो है हाजरल कौम मिन दारिन इला दारिन, किसी भी कौम का एक इलाके से दूसरे इलाके में मुंतकिल होना, इसे हिजरत कहते हैं। और बहुत से उलमा ने यह भी तारीफ की है कि दारुल कुफ्र से दारुल इस्लाम की तरफ हिजरत कर जाना, ये भी हिजरत है और बड़ी अहम हिजरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक ज़माने में जब आप मक्के में थे तो दो मरतबा सहाबे कराम ने हबशा की तरफ हिजरत की थी। मशहूर वाक़यात हैं सीरत की किताबों में। हाफिज़ इब्ने हजर रहिमहुल्लाह जो मशहूर मुहद्दिस गुजरे हैं, उन्होंने जो तारीफ की है वो भी बड़ी अहम है। वो फरमाते हैं अल हिजरतु फिश्शरई तर्क मा नहल्लाहु अन्हु, ऐसे कामों को छोड़ देना जिनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना किया है, ये भी हिजरत है। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है इस सिलसिले में कि अल मुहाजिरु मन हजर मा नहल्लाहु अन्हु, कि मुहाजिर वो है जो अल्लाह ताला के मना किए हुए कामों को छोड़ दे। यानी अब हिजरत की एक तारीफ ये भी हुई जो बहुत ही अहम है कि अल हिजरतु मिनल बिदअति इला सुन्ना, यानी हिजरत करना बिदअत के रास्ते से, बिदअत को छोड़कर सुन्नत की तरफ। अल हिजरतु मिनश शिर्क इला तौहीद, अल हिजरतु मिनल कुफ्र इला इस्लाम, के इस्लाम शिर्क को छोड़कर तौहीद की तरफ जाना, ये भी हिजरत है। कुफ्र को छोड़कर इस्लाम की तरफ जाना, ये भी हिजरत है।
तो अल्लाह ताला के मना किए हुए कामों को छोड़कर अच्छाइयों की तरफ जाना, अल्लाह की इताअत की तरफ जाना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े की तरफ जाना, ये बेहतरीन और अफजल हिजरत है। इमाम अल-अज़ बिन अब्दिस्सलाम रहमहुल्लाह फरमाते हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, कि अल-हिजरतु हिजरतान, हिजरतुल अवतान व हिजरतुल इस्म वल उदवान, व अफ़दलुहुमा हिजरतुल इस्म वल उदवान लिमा फीहा मिन इरदाइर रहमान व इरगामिन नफ्सी व शैतान। फरमाते हैं कि हिजरत की दो किस्में हैं, एक तो तर्के वतन है, जैसा कि अभी जिक्र हुआ कि एक आदमी दारुल कुफ्र से दारुल इस्लाम की तरफ चला जाए, ये हिजरत है। एक आदमी किसी ऐसे इलाके में है जहाँ उसके लिए ज़िंदगी दूभर हो जाए और उसका जीना नामुमकिन हो जाए, तो वो अमन वाले इलाके की तरफ चला जाए, ये भी हिजरत है। तो ये वतन के लिए हिजरत है। और दूसरी हिजरत है कि गुनाह और ज़्यादती को छोड़ना, और उनमें से दूसरी हिजरत अफजल है, क्योंकि इससे अल्लाह ताला की रज़ा मकसूद होती है और नफ्स और शैतान का हौसला पस्त होता है। यानी बुराइयों को छोड़कर अच्छाइयों की तरफ मुंतकिल होना, ये हिजरत सबसे अफजल हिजरत है। मैंने जो आयत खुतबे मसनूना के बाद पढ़ी है, ये मशहूर आयत है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने महीनों की तादाद 12 रखी है, उसी दिन से जिस दिन से इस दुनिया को पैदा किया, ज़मीन और आसमान को बनाया है, और उनमें 4 महीने मुहतरम हैं। इन इद्दत शहूर इंदल्लाह 12 शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्द मिन्हा अरबातुन हुरुम। के अल्लाह ने महीनों की तादाद 12 रखी, उसी दिन से जिस दिन से ज़मीन और आसमान को पैदा किया, और उनमें 4 महीने मुहतरम हैं। अब ये 4 महीने कौन से हैं? पूरा कुरान करीम पढ़ जाइए, इन 4 महीनों के नाम आपको नहीं मिलेंगे। यहाँ उन लोगों का रद्द होता है जो ये कहते हैं कि सिर्फ कुरान काफ़ी है, हदीस की ज़रूरत नहीं है, हदीसों का इनकार कर देते हैं। ये 4 महीनों की तफसील कहाँ से आप मालूम करेंगे? कुरान करीम में तो इतना कह दिया मिन्हा अरबातुन हुरुम, 4 महीने मोहतरम हैं, 12 में 4 महीने काबिल एहतराम हैं। अब ये 4 महीने कौन से हैं? कुरान करीम में कहीं कोई आयत नहीं बताती कि वो 4 महीने ये हैं। किससे मालूम करें? जिस ज़ात पर कुरान नाजिल हुआ है उनसे मालूम करना पड़ेगा, उनसे पूछना पड़ेगा, ऐ अल्लाह के रसूल वो 4 महीने कौन से हैं? अल्लाह ने आप पर ये आयत नाजिल की है, आप बताइए वो 4 महीने कौन से हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं, और ये दलील है कि हदीस हुज्जत है, हदीस शरई दलील है, हदीस कुरान करीम की तफसीर है, ये दलील है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हज़रत अबू बकरा रदी अल्लाहु अन्हु सहाबी हैं, वो हदीस बयान करते हैं कि असनतु इसना अशरा शहरम मिन्हा अरबातुन हुरुम सलासतुन मुतवालियात ज़ुल्क़ादा व ज़ुल्हिज्जति वल मुहर्रमु व रजब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो 12 महीनों में 4 महीने मुहतरम हैं, उनमें 3 तो मुतवातिर हैं, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम, और चौथा महीना रजब का महीना। तो मालूम यह हुआ कि अल्लाह ताला ने जिन 4 महीनों को मुहतरम करार दिया है, उन 4 महीनों में ज़ुल्क़ादा शव्वाल के बाद जो आता है, ज़ुल्हिज्जा हज का महीना, और ये मुहर्रम। फरमाया ये 3 महीने तो मुतवातिर हैं, लगातार हैं, और चौथा महीना रजब का है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि अल्लाह ताला का फरमान मिन्हा अरबातुन हुरुम, ये 4 महीने मोहतरम हैं, वो महीने ये हैं।
उनमें से एक महीना ये है जो आज हमारे बीच में है, मुहर्रम का महीना। ये मोहतरम महीना और उसी दिन से मोहतरम है जिस दिन से ज़मीन व आसमान को अल्लाह ने बनाया। किसी की पैदाइश या वफात की बुनियाद पर यह महीना मोहतरम नहीं है। किसी भी महीने में किसी की पैदाइश हुई हो या किसी की वफात हुई हो, उससे उस महीने की फजीलत का और अहमियत का कोई ताल्लुक नहीं है। इस्लाम में इन सब चीज़ों को बुनियाद नहीं बनाया गया है। अब मुहर्रम के महीने में मुसलमानों को किस तरह रहना चाहिए, किस तरह ये महीना गुजारना चाहिए। अरब कबाइल ज़माने जाहिलियत में भी इन महीनों का एहतराम करते थे। उनके यहाँ जो कबाइली जंगें हुआ करती थीं, जब मुहर्रम महीने आते थे तो रोक देते थे, मुहर्रम का महीना आता तो रोक देते थे। तो इस तरीके से वो इन महीनों का एहतराम करते थे। मुसलमानों को भी इन महीनों का एहतराम करना चाहिए। और ये वो महीने हैं जिनमें से कि मुहर्रम का महीना है, कि अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचें और अल्लाह ताला की फरमाबरदारी में ज़्यादती करें, ज़्यादा फरमाबरदारी करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करें और अपने आप को आदि बनाएं किताब व सुन्नत पर अमल करने का। ये महीने के एहतराम का की बुनियादी तालीम होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में कुछ नफली रोज़े रखे, उनमें से ख़ास रोज़ा है 10 तारीख का, 10 मुहर्रम का। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, قال ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم يوم عاشوراء وهذا الشهر يعني شهر رمضان। फरमाते हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन दो मौक़ों पर जितनी पाबंदी से आप रोज़ा रखते थे नहीं देखा, उनमें से एक 10 मुहर्रम का और दूसरे रमज़ान के महीने के रोज़े। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि सबसे अफजल रोज़ा अफजलुस्सियाम बाद रमदाना शहरुल्लाहिल मुहर्रम, रमदान के बाद सबसे अफजल रोज़ा अल्लाह के महीने मुहर्रम का रोज़ा है। किस तारीख का? दूसरी हदीसों में आ गया कि 10 तारीख का रोज़ा। हज़रत अबू क़तादा रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अल्लाह के रसूल 10 मुहर्रम के रोज़े का अज्र क्या है। आपने फरमाया युकफ्फिरु सनतल मादिया, रवाहु मुस्लिम, एक साल गुज़िश्ता के सगीरा गुनाहों का कफ़ारा है 10 मुहर्रम का रोज़ा। कितनी बड़ी फजीलत है कि एक रोज़े के बदले अल्लाह रब्बुल आलमीन गुज़िश्ता एक साल के कबीरा गुनाहों को माफ़ कर देता है, उनका कफ़ारा हो जाता है। तो ये 10 मुहर्रम के बारे में मैंने आपके सामने ज़िक्र किया। और भी तफसीलात अहादीस में हैं। यहूद भी 10 तारीख का रोज़ा रखते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए हिजरत करके, तो आपने देखा कि मदीना में जो यहूदी आबाद हैं वो रोज़ा रखते हैं 10 मुहर्रम का। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे सवाल किया कि तुम लोग क्यों रोज़ा रखते हो, तो उन्होंने बताया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के ज़ुल्म व सितम से नजात मिली थी तो वो 10 मुहर्रम थी। हम बतौर शुक्राना रोज़ा रखते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि तुम्हारी बनिस्बत मूसा हमसे ज़्यादा करीब हैं, हमारा उनसे तुमसे ज़्यादा ताल्लुक़ है, इसलिए आपने रोज़ा रखा 10 तारीख का और सहाबा कराम को भी आपने इसकी तरगीब दिलाई। और बाद रिवायात में ये भी है कि जो चाहे रखे, जो चाहे न रखे। तो 10 मुहर्रम का रोज़ा नफली रोज़ा है और अफजल तरीन रोज़ा है। रमज़ान के बाद नफली रोज़ों में सबसे अफजल है। अफजलुस्सियामी बाद रमदान शहरुल्लाहिल मुहर्रम, रमदान के बाद सबसे अफजल रोज़ा अल्लाह के महीने मुहर्रम का रोज़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाद सहाबा ने ये गुजारिश की कि अल्लाह के रसूल 10 मुहर्रम को हम भी रोज़ा रखते हैं और यहूदी भी रोज़ा रखते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारे इस अमल से उनकी मुशाबहत होती हो।
तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आइंदा साल हम 9 का भी रोज़ा रखेंगे। तो इस तरह 2 रोज़े मुहर्रम के हैं, 9 तारीख का और 10 तारीख का। बाद रिवायात में 11 का जिक्र भी आता है, लेकिन वो रिवायात सनदन कमज़ोर है। तो बेहतर ये है कि 9 तारीख और 10 तारीख का रोज़ा रखा जाए। अहादीस में इन सब चीज़ों के दलाइल मौजूद हैं और तफसीलात मौजूद हैं। अब ये तो वो काम हुआ जो सुन्नत व हदीस में मौजूद है, जो सहाबे कराम के तआमुल से मिलता है कि मुहर्रम का महीना कैसे गुजारते थे और 10 मुहर्रम को क्या करते थे। लेकिन आज हम अपने मुआशरे को देखें, अपने हालात को देखें, तो बड़ा फ़र्क आपको मिलेगा। सबसे बड़ी चीज़ है एतकादी कमज़ोरियाँ, अकीदे की कमज़ोरी आपको मुहर्रम में मुसलमानों में नज़र आएगी। बिदात और खुराफात की बहतात आपको मुहर्रम के महीने में और ख़ास तौर पर 10 मुहर्रम को नज़र आएगी। एक बड़ा अजीम वाकया इस महीने में हुआ सन 61 हिजरी में, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत प्यारे नवासे हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की मजलूमाना शहादत का वाकया। मजलूमाना शहादत बिला शुबा, इसमें कोई शक नहीं। और जिन लोगों ने भी हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया या उस काम में शरीक रहे, वो सब अल्लाह ताला की लानत के मुस्तहिक है और अल्लाह उनके साथ वो बर्ताव करे जिसका ये वो मुस्तहिक है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन क्या इस्लाम में ये पहली शहादत है? इससे पहले भी शहादतें हुई हैं। क्या जो साहब शहीद हुए हैं हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु 10 मुहर्रम को, उनकी ज़िंदगी में, उनकी मौजूदगी में बहुत सारी शहादतें हुई हैं। उनके वालिद की शहादत हुई हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, उनके भाई हजरत हसन की शहादत हुई रदी अल्लाह अन्हु, खलीफ़े सालिस यानी तीसरे खलीफा हजरत उस्मान बिन अफ़ान रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई, हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई, और जंगों में गजवात में बहुत सारे सहाबा की शहादत हुई। गजवा उहद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत प्यारे चचा हजरत हमजा की शहादत हुई। बेशुमार शहादतें हैं। कोई हमें बताए दुनिया का कोई आदमी और किसी सही किताब के हवाले से कि हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने वालिद की, अपने भाई की, अपने दादा हजरत हमजा की, बल्कि हाँ वो भाई होते थे हजरत अली के, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, उनकी शहादत को बुनियाद बनाकर क्या कोई जुलूस निकाला, कोई मजलिस मुनक़िद की, किसी तरह के खाने बनवाकर तकसीम किए, दावतें की लोगों की? लोग कहते हैं साहब गरीबों को खिला रहे हैं। अरे अल्लाह के बंदे, सारी दुनिया 10 मुहर्रम को गरीब हो गई। 10 मुहर्रम से पहले कोई गरीब आपको नहीं मिलता। गरीब तो 12 महीने आपको मिलेंगे, आप तलाश करेंगे। आप गरीबों के इतने बड़े मसीहा हैं और गरीबों के इतने बड़े खैरख्वाह हैं, तो आप रोज़ाना गरीबों को खिलाइए कुछ ना कुछ, जो कुछ अल्लाह ने आपको दिया है। 10 मुहर्रम को ही गरीब मिलते हैं आपको, 12 रबीउल अव्वल ही को गरीब मिलते हैं आपको, रजब की 22 तारीख को ही गरीब मिलते हैं आपको। ये क्या है? ये क्या दीन, कौन सा दीन है ये, और क्या सोचने का तरीका है? तो गरीब तो रोज़ाना आपको मिलेंगे, आप तलाश करेंगे, रोज़ाना उनके साथ खैर ख्वाही कीजिए, हसने सलूक कीजिए। तो हमारा सवाल ये है और ये चैलेंज है सारी दुनिया के लोगों को कि हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने वालिद के यौम वफात को कभी मनाया, यौम शहादत मनाया उसको? उस दिन कोई घोड़ा निकाला, कोई जुलूस निकाला, कोई मजलिस की, खाने बनवाए, कोई ताजिया निकाला अपने वालिद के नाम का? कोई बताया हम? अपने भाई के लिए किया उन्होंने? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात
इन सारी वफात से बड़ी है, सबसे बड़ा हादसा है इस उम्मत के लिए। हजरत अली ने, हजरत हसन ने, हजरत हुसैन ने कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का दिन मनाया? उस दिन खाने बनवाए गरीबों को, तलाश करके उसी दिन खाने खिलाए गरीबों को? कहां से आप दीन ले रहे हैं? आपके दीन के माखज क्या हैं ये तो बताएं। इस्लाम तो मिलेगा कुरान करीम में, इस्लाम मिलेगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में, इस्लाम मिलेगा सहाबे कराम के तआमुल में, वहां से इस्लाम मिलेगा। वहां जो इस्लाम है वहां इन सब चीजों का जिक्र नहीं है, इन चीजों का कोई सबूत नहीं है जो आज मुसलमानों में राइज हैं। और कैसे कैसे अकायद है अल्लाह की पनाह, बहुत ज्यादा खराबियां हैं। आप यकीन कर ले, अगर आप शिरकियात में शामिल हैं, शिरकी अमल में, अगर आप बिदात और खुराफात के दिलदादा हैं, तो आपकी नमाजें, आपके रोजे, आपकी जक़ात, आपका हज और आपके उम्रे पे उम्रे करना सब बेकार है। अहले बिदात के तमाम अमाल कारत हो जाते हैं, मुशरिक का कोई अमल अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं होता। इसलिए शिरकिया कामों से बचिए और ऐसे काम कीजिए जो तौहीद के तकाजों को पूरा करें। आज मुसलमानों का हाल क्या है? ताजिया जो लकड़ी से, कागज से बनाया जाता है हजरत हुसैन के मकबरे की शबी के तौर पर, उसको बाबरकत समझ लिया लोगों ने, कहते साहब निस्बत हो गई है इस ताजिए की, निस्बत हो गई है उन बड़ी शख्सियत से, उस निस्बत की बरकत इसमें आ गई है। अब औरतें उस पर जनाब शीरीनी चढ़ा रही हैं, बच्चों को घुमा रही हैं, कोई तवाफ कर रहा है उसका, कोई उसके आगे हाथ फैला के मांग रहा है। मुसलमानों क्या हो गया तुम्हें? तुम एक अल्लाह के मानने वाले, ये बुत परस्ती कहाँ तुम में आ गई? ये बुत परस्ती ही है, ताजिए के आगे मांगना खड़े होकर ये बुत परस्ती की तरह का अमल है, कब्र के आगे मांगना ये बुत परस्ती की तरह का अमल है। और इसी तरह खाने जिस तरह से हो रहा है कि साहब 10 मुहर्रम को होश नहीं, दावतें, दस्तरखान वसी करना, कुछ लोगों ने एक ज़यीफ और बाद मुहद्दिसीन के की तहकीक के मुताबिक मौजू रिवायत को बुनियाद बनाकर घरों में बढ़िया खाने बनाने शुरू कर दिए। साहब साल भर तक बरकत होगी। 10 मुहर्रम को दस्तरखान वसी करो, अपने बच्चों को अच्छा अच्छा खिलाओ तो साल भर तक बरकत होगी, ये रिवायत सही नहीं है। 10 मुहर्रम को रोज़ा रखना है और रोज़ा जब इफ्तार होता है तो 11 लग जाती है। दिन में आप दस्तरखान वसी करेंगे, दोपहर को तो रोज़ा कब रखेंगे? या तो रोज़ा रख लीजिए या दस्तरखान वसी कर लीजिए। और अगर शाम को आप दस्तरखान वसी करेंगे तो 10 मुहर्रम तो ख़त्म हो गई, 11 लग गई। तो जो आप फजीलत बयान कर रहे हैं कि साहब 10 को दस्तरखान वसी करो तो बरकत होगी साल भर, तो दोपहर को करोगे तो रोज़ा जाएगा। और रोज़े की फजीलत कितनी है कि एक साल गुज़िश्ता के गुनाह अल्लाह ताला माफ़ कर देता है। तो इसलिए मेरे भाइयों, लोगों को होश के नाखून लेने चाहिए, समझदारी से काम करना चाहिए। और जो दीन असल सूरत में मौजूद है, दीन मिटा नहीं है और दुनिया की कोई ताकत इसे मिटा भी नहीं सकती, असल दीन, खालिस दीन क़यामत तक मौजूद रहेगा, ये कहीं जाने वाला नहीं है। ज़रूरत है कि हम उसे हासिल करें, उसकी मालूमात करें, पूछें कि ये कहाँ से आया है। कोई भी अमल कोई कर रहा है उसकी दलील मालूम करें, किस बुनियाद पर हो रहा है, आप इसे सुन्नत क्यों समझ रहे हैं, मुस्तहब क्यों समझ रहे हैं, इसका अजर जो बयान कर रहे हैं इसकी बुनियाद क्या है, ये सवाल होना चाहिए। तो इसलिए मेरे भाइयों, बिदात से बचें, शिर्क से बचें और सुन्नत के रास्ते पर अमल करें। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। अकुल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूह इन्नहु काना गफ्फारा।